चलिए वीडियो देखते हैं। Why do you say that? Just because the priest told you. If you say he was dead, that means you are saying Jesus was a liar. No, Bismillah. So the Bible still says he was dead and he raised back to life. Where does the Bible say? The Bible says Jesus was dead. Where does it say? Give me the reference. Alive, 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 alive. मसीह खुदावन के नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आतिफ अजीम एंड वेलकम टू माय चैनल क्राइस्ट स्टोरी। मेरे अजीजों, आज का ये वीडियो एक मिसकॉन्सेप्शनल वीडियो की वजाहत और हम सब की रहनुमाई के लिए है। मैं चाहता हूं अब ये क्लिप देखें कि कैसे डॉक्टर जाकिर नायक खुदावन यीशु मसीह के कलाम और उनके निशान का मुआवजना करते हैं। लेकिन इससे पहले जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया आने वाला वीडियो आपको नोटिफिकेशन बार में मिल सके। चलिए वीडियो देखते हैं। I am asking the question, when Jonah was thrown overboard, was he dead or alive? Jonah, when he was thrown overboard into the sea, when the storm comes, was Jonah dead or alive? He's alive. Alive, very good. When a person is thrown in the sea, where there is a storm, a person ought to die. Was Jonah dead or alive when he was thrown in the sea? He's alive. Alive. If he dies, no miracle. A storm, a normal person dies. He's alive, it's a miracle. A fish comes and gobbles him up. A fish comes and swallows him up. When the fish swallows him up, was Jonah dead or alive? Alive. 3 days and three nights, the fish takes him around the sea. In the belly of the fish for 3 days and three nights, Jonah prays to Almighty God. While he was in the belly of the fish, was Jonah dead or alive? Alive. Alive, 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 alive. The fish vomits him out. Jonah comes onto the shore. Was he dead or alive? Alive. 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 Alive, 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 alive. Miracle of a miracle of a miracle of a miracle. I'm asking the question, when Jesus Christ, peace be upon him, according to the Bible, when he was taken down from the cross, he was put in the grave. In the sepulchre. In the sepulchre, was Jesus dead or alive? He's dead. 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 If he's dead, does he fulfill the sign or not? But he was raised to birth. In the sepulchre, in the grave, was he dead or alive? Dead. Dead or alive? Dead. If he was dead, is he fulfilling the prophecy? Jesus Christ, peace be upon him, said, no sign shall be given to you except the sign of Jonah. For as Jonah was 3 days and three nights in the belly of the fish, so shall the Son of Man be 3 days and three nights in the heart of the earth. If Jonah was alive, for Jesus Christ to fulfill the prophecy, peace be upon him, he should be dead or alive? Dead or alive he should be? He should be alive. He should be alive and he was alive. Why do you say he was dead? Are you trying to say that Jesus Christ, peace be upon him, lied? If you say he was dead, that means you are saying Jesus was a liar. Nauz billah. That means Jesus was alive. What has been told to you by the church is wrong. Do you believe in the church or do you believe in Jesus Christ, peace be upon him? Jonah was dead or alive? You are saying Jonah was alive, peace be upon him. So Jesus also, peace be upon him, has to be alive. Why do you say he's dead? Just because the priest told you. So do you believe more in the priest or do you believe in the Bible? I believe in the Bible. Do you believe in Jesus Christ, peace be upon him, or the priest? I do believe in Jesus. So Jesus Christ, peace be upon him, said, as Jonah was in the belly of the fish, so shall the Son of Man be in the heart of the earth. So Jonah was dead or alive? Jonah was alive. So Jesus Christ, peace be upon him, has to be dead or alive? So the Bible still says he was dead and he raised back to life. Where does the Bible say? Find it. But what I'm telling you, Gospel of Matthew, chapter number 12, verse number 38. You know the sign of Jonah, na? I know. That time you're dead or alive? Alive. So you know the sign of Jonah and you don't know where it is said he's dead. मेरे अजीजो, वीडियो आपने देखा। आसान लफ्जों में इसका तर्जुमा के लिए जो हवाला उन्होंने कोट किया, मैं उसको आपके सामने पढ़ना चाहूंगा। कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस मती की अंजील, उसका 12 बाब और उसकी 38 आयत से लेकर 40 आयत तक लिखा है। इस पर बाज़ फकीहों और फरीसियों ने जवाब में उससे कहा, ऐ उस्ताद, हम तुझसे एक निशान देखना चाहते हैं। उसने जवाब देकर उनसे कहा, इस जमाना के बुरे और जनाहकार लोग निशान तलब करते हैं, मगर यूना नबी के निशान के सिवा कोई और निशान उनको ना दिया जाएगा, क्योंकि जैसे यूना 3 रात दिन मछली के पेट में रहा, वैसे ही इब्ने आदम 3 रात दिन जमीन के अंदर रहेगा। खुदाम के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की बरकत, आमीन। मेरे अज़ीज़ो, डॉक्टर जाकिर नायक इस हवाले की वजाहत ऐसे करते हैं कि जो निशान खुदाम यीशु मसीह ने दिया, उसमें यूना नबी की मौत वाकया नहीं हुई। उनको समंदर की लहरों में, तूफानी लहरों में गिराया गया, मगर वो जिंदा रहे। वो मछली के पेट में 3 दिन और रात जिंदा रहे, वो मरे नहीं। वैसे ही जीसस भी जिंदा थे, वो मरे नहीं। आपका चर्च आपको गलत तालीम देता है या आपके पास्टर आपको गलत सिखाते हैं,
करके और कहा कि अगर आप कहते हैं कि जीसस की डेथ हुई, इसका मतलब है जीसस क्राइस्ट झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि जो निशान उन्होंने दिया उसमें यूना नबी की मौत वाकया नहीं हुई। मगर मैं उनको बताना चाहता हूँ कि उन्होंने ये हवाला सिर्फ पढ़ा है, इसको समझा और जाना नहीं। आगे वो कहते हैं कि जीसस ने कहीं भी अपनी मौत का जिक्र नहीं किया। यूना नबी के निशान जो खुदा यीशु मसीह ने दिया, उसकी वजाहत से पहले मैं आप सबकी रहनुमाई के लिए वो हवाला पढ़ना चाहूंगा जहां खुदा यीशु मसीह अपने कत्ल किए जाने और मौत को अपने शागिर्दों पर जाहिर करते और बताते हैं। मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 16 बाब और उसकी 21 आयत। उस वक्त से यीशु अपने शागिर्दों पर जाहिर करने लगा कि उसे जरूर है कि यरूशलेम को जाए और बुजुर्गों और सरदार काहिनों और फकीहों की तरफ से बहुत दुख उठाए और कत्ल किया जाए और तीसरे दिन जी उठे। मुकद्दस मरकज की अंजील उसका 8 बाब और उसकी 31 आयत। फिर वो उनको तालीम देने लगा कि जरूर है कि इब्ने आदम बहुत दुख उठाए और बुजुर्गों और सरदार काहिन और फकीह उसे रद्द करें और वो कत्ल किया जाए और 3 दिन के बाद जी उठे। मुकद्दस लूका की अंजील उसका 9 बाब और उसकी 22 आयत। और कहा जरूर है कि इब्ने आदम बहुत दुख उठाए और बुजुर्ग और सरदार काहिन और फकीह उसे रद्द करें और वो कत्ल किया जाए और तीसरे दिन जी उठे। यूहन्ना की अंजील उसका 12 बाब और उसकी 32 और 33 आयत। और मैं अगर जमीन से ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा तो सबको अपने पास खींचूंगा। उसने इस बात का इशारा किया कि मैं किस मौत से मरने को हूँ। डॉक्टर साहब को चाहिए कि वो बाइबल के मुताले में बेहतरी लेकर आए। अब हम बात करेंगे जो हवाला उन्होंने मुकद्दस मत्ती की अंजील और उसके 12 बाब में से लिया और कैसे बता और सिखा रहे हैं कि यीशु यूना नबी की तरह जैसे वो जिंदा था, यीशु भी अपने वक्त के दौरान मुर्दा नहीं थे या उनकी मौत वाकया नहीं। अगर आप ऐसा मानते हैं तो आप उनको झूठा कहते हैं। मैं बताना चाहता हूं कि वो इस हवाला को पढ़ते वक्त और इसकी तशरीह करने में खुदा यीशु मसीह की तमसीली नौइयत को नज़रअंदाज कर गए हैं। खुदा यीशु मसीह यूना नबी के निशान को अपनी मौत और जी उठने के नमूना और पेशनगोई के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। जैसे यूना नबी 3 दिन और रात मछली के पेट में रहे, वैसे ही वो 3 दिन और रात कब्र में रहे, जो मौत पर उनकी फतह की अलामत है। इस गलत फहमी के बरक्स जो डॉक्टर जाकिर नाइक बता रहे हैं, खुदा यीशु मसीह को हकीकत में मसलूब किया गया और वो सलीब पर अपनी जान देते हैं। मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 27 बाब और उसकी 50 आए। यीशु ने फिर बड़ी आवाज से चिल्लाकर जान दे। मुकद्दस मरकज की अंजील उसका 15 बाब और उसकी 37 आए। फिर यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर दम दे दिया। मुकद्दस लूका की अंजील उसका 23 बाब और उसकी 46 आयत। फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं, और ये कहकर दम दे दिया। मेरे अजीजों, उनकी मौत उन पर ईमान रखने वालों और पूरी इंसानियत के लिए जरूरी कुर्बानी थी। मत्ती की अंजील उसका 12 बाब और 40 आयत का मतलब ये नहीं कि उनकी मौत वाकया नहीं, ये उनके तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठने को जाहिर करता है जो पूरा हुआ। जमीन के अंदर का मतलब कब्र है, ना कि ये मुर्दा या जिंदा होने की हालत को जाहिर करना। मेरे अजीजों, इस पाक कलाम को जो सच्चा है, इसको जाने, इसको पढ़ें ताकि ईमान में मजबूत हो सके और मौत पर यीशु मसीह की फतह को सेलिब्रेट करें। खुदा आपको बरकत दे। आमीन। दूसरों के लिए रहनुमाई का वसीला बने। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको ज़रूर दूसरों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़रूर है कि अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। शुक्रिया।